तो दोस्तों, यदि आप Oppo A59 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं सेटिंग इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है तो इसको ऑन करना है। उसके बाद आपका Oppo A59 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। और ऐसे ही 3 इम्पोर्टेंट ऐसे सेटिंग बताऊँगा जो कि Oppo A59 5G फ़ोन के अंदर होता है। तीनों करने के बाद आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ वह तीनों सेटिंग आपको कहाँ पे मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने के बाद अब आपको उस सेटिंग को अप्लाई करने के लिए आपको आना पड़ेगा फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहला सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। अब आपको Oppo A59 5G का आवाज़ बढ़ाने के लिए ऊपर यहाँ पे सर्च करना मोनो ऑडियो। मोनो ऑडियो पे आप क्लिक कर देना। बगल में स्क्रीन पे देख सकते हैं मोनो ऑडियो कैसे लिखा जाता है। देन यह सेटिंग आपको मिल जाएगा मोनो ऑडियो। यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है दोस्तों। यह सेटिंग ऑन करते ही आपका आवाज़ कंबाइन हो जाता है। इससे कुछ भी आपके आवाज़ में खराबी हुआ होता है ऑटोमेटिक ठीक हो जाता है। तो इसको ऑन कर देना है। चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग को आपको बीच में रखना है। यदि आप लेफ्ट ओर कर देंगे तो केवल लेफ्ट ओर आपका ईयरफोन में सुनाई देगा। यदि आप राइट ओर कर देंगे केवल राइट ओर सुनाई देगा। तो आपको इसे बीच में कर देना है। अब आपको बैक आना है दूसरा सेटिंग करने के लिए। इसके लिए आपको आना है साउंड एंड वाइब्रेशन में। देन मीडिया फुल करना है। देन रियल साउंड टेक्नोलॉजी पे नीचे क्लिक करना है। यह सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आने के बाद रियल साउंड HD को यहाँ पर ऑन कर देना है। देन इसको ऑन करने के बाद 4 ऑप्शन मिलेगा, स्मार्ट, मूवी, गेम, म्यूजिक। यदि आप नॉर्मल स्मार्ट पे कर देंगे तो आपका साउंड इफेक्ट काफ़ी बढ़ जाएगा। यदि आप मूवी देख रहे हैं तो मूवी कर सकते हैं, गेम खेल रहे हैं गेम पे, म्यूजिक सुन रहे हैं तो म्यूजिक पे। नहीं तो आपको स्मार्ट पर नॉर्मल रख देना है। इससे आपका रिकॉग्नाइज हो जाएगा। इससे आपका ऑटोमेटिक आपका पूरा वॉल्यूम फिक्स हो जाएगा। तो इसे आपको कर देना है। अब तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग बताता हूँ। अब आपको बैक आना है। अब आपको आना ऊपर यहाँ पर सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन। तो चलिए डेवलपर ऑप्शन लिख देते हैं। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है तो अबाउट फ़ोन में जाकर वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना है थोड़ा सा। चलिए थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं। थोड़ा सा आपको नीचे आने के बाद एक सेटिंग यहाँ पे दिखाई देगा, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको ऑन कर देना है। यह बंद होता है। इसको ऑन करते ही Oppo A59 5G का कितना भी स्लो आ रहा हो इसको ऑन करते ही ठीक हो जाएगा। तो यही सब आपको सेटिंग करना है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। चलिए मिलते अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।